Powerful Astrology Channel में आपका स्वागत है लाबतायक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सस्क्राइब करने के बाद घंटे का निशान दबाना ना भूले नमक का इस्तिमाल जीस तरह से खाने को लजीज बना देता है उसी तरह नमक अपने जीवन को भी मजेदार बना सकता है ऐसा वास्तुवी ग्यान का मत है वास्तुवी ग्यान के नुसार नमक में गजब की शक्ति होती है जो ना कि सिर्फ आपके घर को साकारातम कुर्जा से बर देती है बलकि आपके घर में सुक समरी धीवी बढ़ाने का काम करती है लेकिन इसके लिए सिर्फ खाने में नमक नहीं कहीं दूसरे कामों में भी नमक का प्रयोग करना होगा नमक की ये शक्ति आपके दुरभाग्य को सुबहाग्य में बदल सकती है आज हम आपको बताने जा रहे हैं नमक का सिर्फ एक आसान वास्तू उपाई जिसकी मदद से आप अपनी कहीं परिशानियां खतम कर सकते हैं और आपका सोया भागय भी जाग सकता है नमक कहीं परकार के होते हैं सेंदा नमक, समुंदरी नमक, काला नमक, समान्य नमक आदी जोतिश आश्टर के नुसार नमक को चंदर और शुकर का परतिजिती माना जाता है नमक को कुछ लोग राहू का परतिख भी मानते हैं हम आपको सिर्फ एक ही उपाई बताने जा रहे हैं जो कि आपके जिन्दिगी में सकारात मकता ले आएगा इस सरदार उपाय से आप अपने घर को नजर दोस्ते भी पचा कर अने खुशियों का रास्ता खोल सकते हैं अगर आपके घर लड़ाई जगडे और बुरी किसमत के चलते धन की कमी है तो आप नमक की पोटली वाला उपाय कर सकते हैं नमक की यह पोटली आपके उपर चल रही ग्रेहों की बुरी दशा को भी समापत करने में शक्षम होती है इसके लिए आपको सबसे पहले साबुत यानि की खड़ नमक का एक टुकडा लेना होगा जो 200 से 300 ग्राम का होगा अगर एक बड़ा टुकडा नह मिले तो आप अने टुकडो में 200-300 ग्राम नमक ले सकते हैं अब इस नमक के टुकडो को लाल रंग के एक रेशमी कपड़े में बाढ़ दें और इसकी एक पोटली बना लें अब इस पोटली को घर के मुख्य दुबार पर लटकाना होगा ऐसा करने से घर के अंदर मजूद सभी बुरी ये शक्तियां और negative energy घर से बाहर जाएगी और घर के अंदर positive energy आएगी यदि आप नमक की पोटली का उपाय करते हैं तो सिर्फ कुछ ही महीने में आपको इसका फायदा नजर आने लगेगा दोस्तो यह साधारन सा लगने वाला उपाय आपके मुख्य दुवार पर पहरेदार का काम करेगा जो negative energy को अंदर गुसने से रोकेगा दोस्तो अगर जानकारी अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ भी से शेयर करें ताकि उनको भी लाब प्रापत हो सके साथ ही हमारा चैनल सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद दोस्तो